फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम देखने वाले हिमालय का कॉफलेट लॉन्जेस। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। ये हिमालय का कॉफलेट लॉन्जेस है। इसमें आपको जो हर्ब्स है वो आयुर्वेदिक हर्ब्स उन्होंने यूज़ किया है। ये आपको जो गले में खराश रहती है या इरिटेशन रहता है या आपको खांसी रहती है उसके लिए ये बहुत ही अच्छा है। ये आपको यूज़ करके आपके गले की खांसी या गले में कोई इरिटेशन है वो कम करने में मदद करता है। इसमें आपको क्लॉव, लिक्रोस मतलब अदरक और तिकोट भी मिल जाएगा, मतलब ज्येष्ठ मध भी इसमें मिल जाएगा। मतलब इसमें बहुत सारे हर्ब्स यूज़ किए हैं जो आपको गले के खराश के लिए बहुत ही अच्छा है। जो लौंग भी है ये आपके गले के खराश के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। ये 225 ग्राम का आता है और इसमें आपको 60 लॉन्जेस मिल जाएगी और आपको फ्री में 15 लॉन्जेस मिल जाएगी। ये 150 में आपको पूरा पैक मिल जाएगा। ये आपको यूज़ करके देखना चाहिए। इसमें पूरी तरह से ये आयुर्वेदिक है। आप 2 से 3 दिन में यूज़ कर सकते हैं आपकी खांसी के लिए। ये आपको यूज़ करके देखना चाहिए। कॉफलेट ये आपकी गले की खराश को कम करने में मदद करेगा और आपकी खांसी वगैरह भी दूर हो जाएगी। और ये आयुर्वेदिक है तो ये आपको बहुत ही अच्छा है। ये बड़ों मतलब अडल्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं आप। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।